गाइस हम आ गए यहाँ पे कसोल और दीपक ने ले लिया मेरा पूरा लोल। और यहाँ पे बंदे मार, ये देखो जड़ी बूटियां लग रही है हमारे पीछे, ये सारे ये चरस है, चरस सारी चरस है। चरस गंजा माल हीरोइन को गंजा करके बेचने का गंजा करके बेचने का। और ये हम जा रहे हैं सुसाइड पॉइंट पे सुसाइड करने के लिए।